ये अदरक का इस्तेमाल करेगा आपके बच्चों का कल्याण। हम आपको बताते हैं कैसे। आपको बस एक अदरक को इस तरह से घिस लेना है और फिर उसके रस को निचोड़ कर निकाल लेना है। फिर उसमें थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर और 1 चम्मच शहद डालकर मिक्स कर लो। इसको 1 साल से लेकर 15 साल तक के बच्चे 1 से 1/4 चम्मच ले सकते हैं और इसको बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दिन में 2 बार इसका सेवन करने से आपके गले में दर्द, खांसी, जुकाम और खराश से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। तो इस वीडियो को सभी माता पिता के साथ शेयर करो और हमें फॉलो करना ना भूलो।